हेलो दोस्तों, आज मैं फिर एक SPA 1000 अहुजा का लेके आया हूँ, जिसमें ऑडियो बहुत कम का फॉल्ट है। जैसे कि फुल वॉल्यूम करने के बाद भी आपका ऑडियो गेन बहुत कम मिलता है। ऐसा क्यों? चलिए दोस्तों, पहले चेक करते हैं। जैसा कि मैंने चेक किया तो हमारा स्पीकर का वायर हटी हुई है। ठीक है दोस्तों, चलिए इसे ऑन करते हैं। जिन्हें मैंने ऑन किया, सीरीज बल्ब ग्लो करके बंद हो गए। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा ये सेट पावर से ओके है, बट आप देख सकते हैं कि किस तरह मैंने मास्टर वॉल्यूम को सेंटर में कर दिए हैं। स्पीकर मेरा कनेक्ट है, बास टोन का वॉल्यूम 0 है, फिर भी देख सकते हैं ऑडियो, क्योंकि सीरीज ब्लॉक पे ऑडियो शो कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि पीछे स्पीकर का वायर हटी हुई है। चलिए दोस्तों, मैं उसे पहले लगा लूँगा। इसके बाद हम चेक करते हैं कि क्या हमारा ऑडियो आता है या नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं ऑडियो गेन क्लिक करके दिखा रहा हूँ, आप सुन सकते हैं किस प्रकार से ऑडियो हमारा कम है। चलिए दोस्तों, मैं सिलेक्टर स्विच के हाई और लो में करके देख लेता हूँ। जैसे कि मैंने हाई में किया तो थोड़े से का चेंज है आवाज़ का। ये हमारा लो गेन है 200 ओम से। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से आप हमारे चैनल पर बने रहें। मेरा नाम है आलोक पासवान। न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ओके दोस्तों, ऐसा किस लिए है, चलिए मैंने सेट को खोल कर चेक करते हैं। जैसे कि आपने देखा कि मास्टर वॉल्यूम मेरा फुल है, फिर भी ऑडियो नहीं है। पिछली बार ये सेट आया हुआ था जिसमें रेगुलेटर ये ट्रांजिस्टर 78-18 हमने लगाए थे। यहाँ पे 30-55 लगी हुई थी। ओके दोस्तों, हमारा सेट को ऑन करके फिर से चेक करते हैं। जी मैंने चेक किया तो हमारा ऑडियो, आप उस जगह 78-18 के पास ऑडियो चेक कर सकते हैं उंगली डाल करके, जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से गेन हमारा शो कर रहे हैं। ओके दोस्तों, ऐसा इसलिए क्योंकि ड्राइवर कार्ड में फॉल्ट होने के कारण भी ऑडियो कम होते हैं। चलिए पहले गेन वेस्ट ड्राइव चेक करते हैं। चूँकि ड्राइव वोल्ट तो हमारा ठीक आ रहे हैं, 48 वोल्ट, 52 के पास आसपास होनी चाहिए। 48 भी ठीक है। चलिए अब मैं दूसरे साइड चेक करूँगा। इससे पहले रेगुलेटर का 18 वोल्ट चेक कर लेते हैं रीसेट पे। जैसा कि 16.6 कर रहे हैं, 17 वो हमारा ठीक है। बड़ी वाली 1 के रेजिस्टेंस लगी है, उसके माध्यम से चलिए मैं दूसरे साइड भी ड्राइव वोल्ट चेक कर लेता हूँ। जैसे कि इधर हमारा आप देख सकते हैं, इधर भी हमारा ड्राइव वोल्ट ठीक है। चूँकि ड्राइवर कार्ड के ड्राइव वोल्ट ठीक है तो प्रॉब्लम क्या है। ओके दोस्तों, अब इसे हम चेक करेंगे। ये हमारा फ्री एम्प है, यहाँ पे भी फॉल्ट होने के कारण से भी ऑडियो आपको कम शो करेंगे। ओके दोस्तों, इससे पहले हम ड्राइवर कार्ड को ही चेक करेंगे, क्योंकि ड्राइवर कार्ड के भी छोटे बड़े ट्रांजिस्टर या रेजिस्टेंस ओपन होने से भी ऑडियो का फॉल्ट होता है, या कंडेंसर भी कोई वीक होने से प्रॉब्लम होता है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि सिलेक्टर स्विच मैंने दिखाया 200 ओम और 1 वोल्ट में
क्योंकि इसे चिमटी के माध्यम से आप शॉर्ट करके भी देख सकते हैं। अगर स्टोरेज का प्रॉब्लम होगा तो भी आपका आवाज़ कम या अधिक होने का फॉल्ट होता है। क्योंकि ऐसा नहीं है, क्योंकि कम ही है। ओके दोस्तों, इस प्रकार से आप इसे ड्राइवर कार्ड को खोल लें। चलिए दोस्तों, और एक और बात दोस्तों, मैं जब वीडियो डालूं तो आप हमारे वीडियो को कृपया आप फुल वॉच करें, ताकि आपको नई नई जानकारी मिल सके। चलिए दोस्तों, इससे पहले मैं यहाँ ड्राइवर कार्ड के लिए जो सप्लाई जाती है 35 वोल्ट, उसको चेक कर लेते हैं। जैसा कि हमारा 64 वोल्ट है मेन सप्लाई, 36 वोल्ट भी ठीक शो कर रहे हैं। इन रेजिस्टेंस का फॉल्ट होने से भी आपका जब लोड दीजिएगा स्पीकर का तो आवाज़ आपका 50% लेस हो जाएंगे। जैसे कम वॉल्यूम पे आवाज़ ठीक रहेंगे, जिस ही आप बढ़ाइएगा तो आवाज़ आपका कम घटना शुरू हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम इस कार्ड को बाहर निकालेंगे। इससे पहले फिर आपको चेक करा दें। जैसे कि लाइनर के माध्यम से मैंने ट्रांजिस्टर के ड्राइव वोल्ट पे चेक, ऑडियो गेन ड्राइव चेक करा। चूँकि उंगली के सहायता से भी मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ। आप सुन सकते हैं किस प्रकार से ऑडियो हमारा कम है। अगर हमारा सेट ओके होता तो जी में हम यहाँ उंगली रखते। ये हमारा बीटी बोर्ड है, मेन मास्टर और बास टोन के। यहाँ भी आप देख सकते हैं किस तरह से रखने पर आवाज़ हल्की आ रही है। ओके दोस्तों, मैंने ड्राइवर कार्ड को खोल लिया है। अब इसे हम चेक करेंगे। सबसे पहले हम मेन ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे, क्या हमारा लीकेज तो नहीं है बेस से मीटर में। ओके दोस्तों, इस प्रकार से हम ड्राइवर वोल्ट चेक करेंगे और इसकी सारी सप्लाइयाँ चेक कर लेंगे हम। जैसा कि मीटर का प्रोड को मैंने ग्राउंड किया है। ओके दोस्तों, आप देख सकते हैं। आप इसी प्रकार से चेक कर लें। जैसे कि रेगुलेटर ट्रांजिस्टर पे 78 वोल्ट, 18 ट्रांजिस्टर के पास मैंने 17 वोल्ट चेक किए, क्योंकि 17-18 होनी चाहिए, वो ठीक है हमारा। ओके दोस्तों, आप देख सकते हैं पिछली बार मैंने दिखाया था कि किस प्रकार से आप 30-55 की जगह पे 78-18 को लगाना है। वो सर्किट कटिंग करके लगाने पड़ते हैं। हमारा ये 78-18 का तो वोल्टेज ठीक है, और 36-37 वोल्ट भी ठीक है इनपुट। ओके, चलिए अब ड्राइवर ट्रांजिस्टर जो ऑसिलेशन में है, बड़े और छोटे वाले हैं, उन पे चेक कर लेते हैं। जैसा कि 64 वोल्ट कलेक्टर पे है दोनों के। बेस मीटर पे वोल्टेज 1-1 वोल्ट होनी चाहिए, वो भी ठीक है। चलिए अब प्रीसेट पे चेक कर लेते हैं, जो एलिमेंट होते हैं जो नॉइज़ को एडजस्ट करते हैं। हमारा ये दोनों ही ठीक है, बट इस जगह जो ड्राइवर आउटपुट का छोटे वाले ट्रांजिस्टर जो है उसमें थोड़ी प्रॉब्लम है। चलिए पहले वोल्टेज ही चेक करते हैं। ठीक है, ये हमारा डी है। ओके दोस्तों, इस प्रकार से यहाँ पे इस कार्ड में जो भी छोटे वाले ट्रांजिस्टर है, जैसा कि मैंने थंब को डालकर चेक कराया है, आप देख सकते हैं ये ट्रांजिस्टर भी, और इस जगह के रेजिस्टेंस भी ओपन होने पर हमारा ऑडियो 50% लेस हो जाते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, टच करने पर अगर रेजिस्टेंस का फॉल्ट होता तो इस तरह से टच करने पर आपका आवाज़ बढ़ना शुरू हो जाता है, बट ऐसा नहीं हो रहा है। इसलिए क्योंकि मैं जो चिमटी के माध्यम से दिखा रहा हूँ, इस जगह एक कंडेंसर होता है, वो भी हमारा लीकेज होने पे ऑडियो का 50% लेस होने का चांसेस होते हैं। जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ आपको चिमटी के सहायता से। ये रेजिस्टेंस हमारा
सो आप प्लीज़ जूम करके देख लिया कीजिए। जैसा कि ये ट्रांजिस्टर है ऑसिलेशन, 2 ट्रांजिस्टर लगी हुई है गेन में, एक और ये 2। इन दोनों के बेस वाइसिंग में लीकेज होने पर भी आपका ऑडियो 50% लेस होगा, जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ। आप इसे बिना चेक किए हुए हैं नए ट्रांजिस्टर लगा दें उसमें, जो कि 18-15 है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से आप इस कार्ड के बाकी रेजिस्टेंस भी ओपन करके चेक कर लें। जैसा कि मैंने सारे कुछ चेक करने के बाद मैं ट्रांजिस्टर को चेंज कर रहा हूँ। चूँकि ट्रांजिस्टर चेक में करने पर मीटर से ठीक शो कर रहे हैं, फिर भी मैं उसे चेंज करके देखता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि ट्रांजिस्टर चेक मीटर तो ठीक बताते हैं, बट वो काम नहीं कर पाते हैं। चलिए दोस्तों, पहले हम ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे, फिर आप ऑडियो चेक कर लेंगे कि क्या हमारा सेट ओके हुआ कि नहीं। ओके दोस्तों, इसी प्रकार हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, और प्लीज़ आप हमारी वीडियो को फुल वॉच करें। जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये हमारा 18-15 ट्रांजिस्टर है, सॉरी। ठीक है दोस्तों, इसे आप चेंज कर लें। इस प्रकार से आप ट्रांजिस्टर को नए ट्रांजिस्टर डाल लेने हैं, पुराने वाले को हटाकर। और जिस जगह मैंने ट्रांजिस्टर को डाला उस जगह जो छोटी वाली कंडेंसर है, उसके ख़राब होने से भी आवाज़ आपका फटी आएगी और वो प्रॉपर काम नहीं करेंगे। चलिए दोस्तों, पहले हम इन ट्रांजिस्टरों को चेंज करेंगे, फिर हम इसे चेक करेंगे। इससे पहले इसे सोल्डिंग कर लेते हैं। ओके दोस्तों, मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरा दुकान का नाम है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से जो है मैंने ट्रांजिस्टर को चेंज किया। ठीक है दोस्तों, आप इसे चेंज करने के बाद कटर से उसे लेग्स को काट दें। इस प्रकार से आप और ध्यानपूर्वक सावधानीपूर्वक उनके लेग्स के बीच के जो भी पेस्ट के जो लगी हुई उनको साफ़ कर लेना अच्छी तरीके से। ठीक है दोस्तों, जिस प्रकार से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये दोनों ट्रांजिस्टर मैंने लाइन लगाए हैं, और इनके आसपास के रेजिस्टेंस को भी मैंने ओपन करके चेक करके मीटर से फिर वापस लगा दिए, जो मैं आपको नहीं दिखाया हूँ। ठीक है दोस्तों, लेकिन आप इसे उन ट्रांजिस्टर के आसपास लगी हुई रेजिस्टेंस जो के में होते हैं उनको चेक कर लेना है। ओके, इस प्रकार से सारा जिग कनेक्ट करने के बाद अब फिर से हम चेक करेंगे इसे। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल पे बने रहें, इसके लिए धन्यवाद। चलिए दोस्तों, जैसे कि मैंने अगेन चिमटी की सहायता से जो चेक किए, फिर भी हमारा इसमें ऑडियो में कोई परिवर्तन नहीं है। चलिए दोस्तों, तो मैंने जैसे ही देखा कि इन ट्रांजिस्टर को चेंज करने के बाद भी हमारा ऑडियो नहीं आया, ऐसा क्यों? ओके दोस्तों, तो मैं ये हमारा 1K का रेजिस्टेंस है बड़ी, ये हमारा DT है। DT का भी फॉल्ट होने से आपका ऑडियो में प्रॉब्लम हो सकता है, बट DT 90% चांसेस होते हैं DT नहीं ख़राब होने का, लेकिन 10% चांसेस होते हैं कि ये DT ख़राब हो। चलिए दोस्तों, इससे पहले हम ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे। ट्रांजिस्टर के बाद अगर नहीं फॉल्ट सॉल्व हुआ तो लास्ट में हमें DT चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि DT चेक करने पे वो ठीक से करेंगे, लेकिन ख़राब होने पे वो। ओके दोस्तों, सबसे पहले मैं ये 3055 या 4007 जो भी ट्रांजिस्टर यहाँ लगे पेयर में, उनको चेक कर लेना है।
ठीक है। इस प्रकार से आप ट्रांजिस्टर को बेस एमीटर चेक करें। चूँकि कलेक्टर तो ठीक है, बेस एमीटर का लेके से भी ड्राई वोल्ट तो बनेंगे, बट आवाज़ में भी बोल्डनेस नहीं होगी। चलिए ठीक है। ओके दोस्तों, जैसा कि मीटर पे हमारा ट्रांजिस्टर तो ठीक से कर रहे हैं, बेस एमीटर और कलेक्टर, जिसे हम वापस फिर डाल देंगे। क्योंकि फॉल्ट हमारा अभी तक तो ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से आप उसके साइड में IN 4007 लगी हुई डायोड होती है, वो भी लीकेज होने से प्रॉब्लम करता है। इनके ख़राब होने से भी आपको ऑडियो में प्रॉब्लम होते हैं। ओके दोस्तों, पे मैं इन ट्रांजिस्टर को फिर वापस डाल दूँगा। ठीक है, आप इसे वापस से डाल लें, क्योंकि मीटर से चेक करने पे दोनों हमारा ठीक है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने इसे डाल लिए हैं ट्रांजिस्टर को, और इसे हम फिर से सोल्डरिंग करके वापस चेक करेंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ध्यान रहे कि आप कृपया हमारे वीडियो को स्किप ना करें, फुल वॉच करें, क्योंकि इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों में नॉलेज कुछ ऐसा चीज़ भी दिखने को मिल जाता है जो आप ना देख पाए। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से जैसे कि मैंने, ये हमारा DT का आउटपुट ट्रांजिस्टर है जो मैं दिखा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, ये जो आप DT देख रहे हैं, उनके लेफ्ट और राइट में ये दोनों ट्रांजिस्टर आउटपुट लगे रहते हैं। ये भी एक तरह का आउटपुट ट्रांजिस्टर होते हैं। ठीक है दोस्तों, इनके लीकेज भी होने से आपका ऑडियो बोल्ड नहीं होंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों, जैसा कि मैंने वोल्टेज चेक किया तो ड्राई वोल्ट तो दोनों में 45 ठीक ही आ रहे हैं, और 12 वोल्ट ड्राइव में भी ठीक है, चूँकि आउटपुट दोनों का ठीक ही शो कर रहे हैं और नॉर्मल हीटिंग हो रहे हैं। ओके दोस्तों, जबकि ऐसा कुछ ठीक होने के बाद नहीं मिला तो हमारे इसे DT को मैं चेंज करूँगा। फिर देखते हैं कि क्या हमारा ऑडियो ठीक होता है कि नहीं। इससे पहले फिर से रेजिस्टेंस चेक करता हूँ मैं, जैसे कि इस जगह गेन चेक किया जाता है। ओके दोस्तों, जैसा कि मुझे कुछ नहीं मिलने पर मैंने ये इसको DT को चेंज करने के लिए मैंने इसे चेंज करके देखने का प्रयास किया। फिर देखते हैं क्या होता है। ओके, इसी प्रकार से चिमटी की सहायता से आप ऑडियो चेक करें। जैसा कि मैंने अंगूठे को रखने पर हमारा ऑडियो सेम ही है। ओके दोस्तों, इसी प्रकार से इसे चेक करने के बाद आप वोल्टेज चेक कर लें। आप देख सकते हैं जैसा कि इस जगह 1K का रेजिस्टेंस होता है 2 वाट का, वहाँ पे हमारा 16 वोल्ट है। इस तरह इस साइड 1 वोल्ट होनी चाहिए, जैसे कि नहीं शो करना है। ठीक है, ये फॉल्ट हमारा DT से है। ओके दोस्तों, जैसे कि एक पे आपका 1 वोल्ट शो कर रहे हैं, दूसरे पे भी है। ऐसा क्यों हो रहे हैं? क्योंकि नॉर्मल हीटिंग भी हो रहे हैं। ये 1K के रेजिस्टेंस होता है, ये हमारा आउटपुट ट्रांजिस्टर होते हैं DT का। चलिए दोस्तों, ठीक है, फिर से हम इनके वोल्टेज चेक करते हैं DT आउटपुट के। जैसे कि 12 वोल्ट तो लेफ्ट राइट चैनल पे दोनों पे ठीक शो कर रहे हैं, और ड्राइव वोल्ट भी ठीक है।
ओके, हो सकता है कि हमारा ये DT ख़राब है, जैसा कि मैंने इसको चेंज करके दिया। सो आपको चेंज करते हुए नहीं दिखा है, आप देख सकते हैं। ये DT ट्रांसफार्मर है जो कि 3651 है, 32,551। ये उसके पहले वाले हैं। जैसे ही मैंने इस DT को चेंज किया तो आपको मैं दिखा देता हूँ। 3952 और 3951, ऐसा इसलिए क्योंकि आपको चेक करने के लिए दिखा हुआ, चूँकि आप इसे सेम नंबर डालें, क्योंकि ये 250 वाट में लगता है ट्रांसफार्मर। ओके दोस्तों, अब मैं इसे ऑडियो चेक करता हूँ। जी भी मैंने गेन को क्लिक किया तो आप सुन सकते हैं किस प्रकार से लेवल 10% पे ही हमारा वॉल्यूम होने पर भी आप ऑडियो मिल पा रहा है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि हमारा ये DT ट्रांसफार्मर जो था वो शायद उसका लेयर एक आध शॉर्ट था, इस वजह से प्रॉब्लम था। ओके दोस्तों, आप म्यूज़िक सुन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार हमारे वीडियो पर बने रहें और देखते रहें। ओके दोस्तों, आप उस DT ट्रांसफार्मर को आप सेम नंबर डालना। मैं आपको इसे सिर्फ चेक करने के लिए दिखाया हूँ, ताकि उसमें ओम्स का फ़र्क होता है। ओके दोस्तों, आप सुन सकते हैं किस प्रकार से। ओके दोस्तों, आप सुन सकते हैं जो किस प्रकार हमारा म्यूजिक प्ले हो रहा है। ये हमारा टोन है, ये बास है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार हमारे चैनल पे नए नए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक मेरे दुकान का नाम है। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, हमारे वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। सब फ्रेंड्स, आप इसे DT को आप सेम नंबर बाद में डाल लें। ओके, जय हिंद दोस्तों, जय भारत।